الأرض أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم الله کے نام سے شروع جو بے حد مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے اے ایمان والو بہت سے گمانوں سے بچو کیونکہ بعض گمان صریح گناہ ہوتے ہیں اور ٹوہ میں نہ لگو اور نہ تم میں سے کوئی ایک دوسرے کی غیبت کرے کیا تم میں سے کوئی اس بات کو پسند کرے گا کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے سو اس چیز کو تو تم نے ناگوار جانا اور اللہ سے ڈرتے رہو بے شک اللہ بڑا ہی توبہ قبول فرمانے والا مہربان ہے اے لوگو ہم نے تم کو ایک ہی مرد و عورت سے پیدا کیا ہے اور تم کو کنبوں اور قبیلوں میں تقسیم کیا ہے کہ تم باہم دگر تعارف حاصل کرو اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ پرہیزگار ہے بے شک اللہ بڑا ہی علم والا اور باخبر ہے وما علینا الا البلاغ المبین حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم عن انس رضی اللہ عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه حضرت انس رضی اللہ تعالی عن نبی خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین اے رسول امی خاتم المرسلین اے رسول امی خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ کرنا بس صدق و یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امی بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر پلائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی سید الاولی
سید الآخری تجھا کوئی نہیں تجھا کوئی نہیں اے رسول امین. Question R. Sayyid Hussain Tariq. Not present. Janab Muhammad, sorry. Janab Muhammad Jamaluddin Saab. Not present. Mukhtarama Munawwara Bibi Baloch. Not present. Sayyid Javed Hasnain. Not present. Janab Wazir. Not present. Janab Naveed Ahmed Jeeva. Present, please. Shukriya Janab Speaker. Question number, please. Question number 49. Answer be taken as read. Supplementary, please. Janab Speaker, ye jo answer diya gaya hai, agar isme ye likha gaya hai ki Pakistan jo PIMS hai aur jo Federal Hospital hai, isme koi bhi ventilator nahi hai aur na hi liya gaya hai. To main Wazir e Masroof se ye puchna chahunga. این ڈی ایم اے کی جو سٹیٹمنٹ آئی, این ڈی ایم اے نے یہ کہا, یہ کلیم کیا کہ ہم نے تمام ہاسپٹلز میں وینٹیلیٹرز کو اور جو بھی کرونا سے ریلیٹڈ اکوپمنٹ ہیں ان کو ایکولی تمام ہاسپٹلز میں ڈسٹریبیوٹ کیے گئے ہیں. تو میں جناب سپیکر آپ کی وساطت سے پوچھنا یہ چاہوں گا کہ آیا این ڈی ایم اے کی سٹیٹمنٹ ٹھیک ہے یا جو وزیر موصوف نے متعلقہ وزارت نے یہ جو ٹیبل کیا ہے آنسر یہ درست ہے؟ جی میڈم نوشین حامد. سر انہوں نے سوال یہ کیا تھا کہ گورنمنٹ ہاسپٹلز نے اپنے لیے کتنے, تو یہ اس چیز کا جواب دیا گیا تھا کہ پیمز نے خود کوئی وینٹیلیٹر نہیں خریدا تھا. ان کے پاس جو ہے پیمز کے پاس موجود تھے پہلے سے کچھ وینٹیلیٹرز, مگر 12 جو ہیں وہ این ڈی ایم اے نے پیمز کو ڈونیٹ کیے ہیں اور 12 جو ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ ہاسپٹل یہ جو پولی کلینک ہے اس کو ڈونیٹ کیے گئے ہیں. اور سر ان کے پاس تقریباً کوئی 100 سے اوپر وینٹیلیٹرز ہاسپٹل میں ہیں, جن میں سے 26 جو ہیں وہ کرونا اسپیسیفک ہیں, اور اس کے علاوہ 232 آکسیجن بیڈز بھی وہاں پہ موجود ہیں. تو یہاں پر یہ جو جواب دیا گیا یہ ان کا اس بات کا جواب تھا کہ کیا ہاسپٹل نے کوئی وینٹیلیٹر خریدا ہے, تو ہاسپٹل نے خود پرچیز نہیں کیا تھا, این ڈی ایم اے نے ان کو پرووائڈ کیے ہیں جی. اور اس وقت میں صرف آپ کی نالج کے لیے بتا دوں کہ آج 26 وینٹیلیٹرز میں سے صرف 10 کے اوپر پیشنٹس موجود ہیں, باقی 16 وینٹیلیٹرز اس وقت ویکنٹ ہیں جی پیمز کے اندر. شاہد رحمانی سپلیمنٹری پلیز.
जी बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब। इसमें वेंटिलेटर्स के हवाले से जो सवालात किए गए हैं, आपने आप मुझे ये पूछना चाहते हैं कि इस वक्त इस्लामाबाद में टोटल कितने वेंटिलेटर्स हैं, कितने हॉस्पिटल्स के अंदर, और जिस तरीके से ये कहा गया कि जी कोई वेंटिलेटर्स नहीं खरीदे गए और ना ही आज तक खरीदा गया, फेडरल जनरल हॉस्पिटल के हवाले से भी बताया गया पिम्स में भी, तो क्यों नहीं खरीदे गए? हालांकि इस्लामाबाद में मैं समझती हूँ कि वेंटिलेटर्स का होना बहुत जरूरी है, और आपने अपने सवाल में तो ये बताया कि जी वेंटिलेटर हैं, लेकिन यहाँ भी कहा जा रहा कि आज तक खरीदे नहीं गए। और इसी तरह जो आपने इसका कहा नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ रिहैबिलिटेशन मेडिसिन का कि इसको हमने ग्रीन हॉस्पिटल, तो क्या यहाँ पर अगर कोई वेंट का पेशेंट आ जाता है और कोविड का नहीं होता तो उसके लिए क्या अरेंजमेंट किया हुआ है? जी डॉक्टर नौशीन हामिद प्लीज। सर वेंटिलेटर हॉस्पिटल के पास पहले से मौजूद थे, तकरीबन 100 के करीब वेंटिलेटर्स पिम्स के पास अपने थे, मगर ये कोविड की सिचुएशन में मैंने बताया है कि इनको एनडीएमए ने जो है वो वेंटिलेटर्स प्रोवाइड किए हैं पिम्स हॉस्पिटल को और उसके अलावा पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल को। सर नेम को जो है उसको इनिशियली इन्होंने कहा था कि उसको कोरोना के लिए डेजिग्नेट करेंगे, पर चूंकि वो एक स्पेशलाइज्ड हॉस्पिटल था जहां पे ऑर्थोपेडिक सर्जरीज वगैरह होती थी और डिसेबिलिटी लोगों को ट्रीट किया जाता था, इसलिए उसको वापस ग्रीन जोन में डाल दिया और वहां पे कोरोना का कोई पेशेंट नहीं जाता। उनकी अपनी जरूरत के मुताबिक वहां पे आईसीयू मौजूद है जो उसके, मगर कोरोना का चूंकि वहां कोई पेशेंट नहीं है इसलिए कोरोना के हवाले से वहां पे कोई वेंट प्रोवाइड नहीं किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन सईद आगा रफीउल्लाह साहब, क्वेश्चन नंबर प्लीज। बहुत शुक्रिया जनाब सर। क्वेश्चन नंबर प्लीज, क्वेश्चन नंबर 50, आंसर भी टेकन एज हेड, सप्लीमेंट्री प्लीज। सर यहाँ पर मिनिस्टर साहब फरमाते हैं ये वैक्सीन का जो खास तौर से कुत्ता कुत्ते के काटने की एक, सर ये हमारे मुल्क में बहुत ज्यादा मसला है, खास तौर से हमेशा सिंध के हवाले से ये आवाज उठाई जाती रही है मेरे कुलीग्स के, सिंध जो है वो ये वैक्सीन नहीं दे रही, जबकि यहाँ पर मिनिस्टर साहब ऑन कर रहे हैं, मान रहे हैं कि ये वफाक का काम है देना, तो मैं इनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि क्या सिंध ने आपसे डिमांड की है और जो डिमांड की है वो आपने पूरी की है उनकी, हमेशा क्योंकि ये कंफ्यूजन ताकि कौम को भी क्लियर हो कि ये प्रॉब्लम किसका है, तो मैं आपसे चाहूंगा कि इस पे थोड़ा सा। जी डॉक्टर नौशी हामिद प्लीज। सर बिल्कुल वैक्सीन जो है रेबीज की वो एनआईएच में भी बनती है, मगर अनफॉर्चुनेटली एनआईएच को पिछली दौरे हुकूमतों में बिल्कुल उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी गई, इसलिए उसकी प्रोडक्शन जो थी वो नाकाफी थी और वो पूरी मुल्क की जरूरत को पूरी नहीं कर सकते थे, इसलिए हम लोगों को बाहर से और खासतौर पे इंडिया से रेबीज की वैक्सीन मंगानी पड़ती थी। सर एक तो मैं ये बता दूं कि एनआईएच को टोटली मौजूदा गवर्नमेंट जो है वो रीवैम्प कर रही है, और वैक्सीन के हवाले से जैसा कि इसमें भी बताया गया है कि PC1 जमा कराया गया है, जैसे ही वो अप्रूव होता है तो ये वैक्सीन जो है पाकिस्तान इसमें सेल्फ सफिशियंट जाएगा, एनआईए जो है वो बना सकेगा, पूरी मुल्क की रिक्वायरमेंट पूरी कर सकेगा। मगर ये जो इन्होंने सूबों के हवाले से बेशक प्रोवाइड जो है वो फेडरल गवर्नमेंट ने करना है, पर सर उसको परचेज करना पड़ता है, प्रोविंसेस उसको पेमेंट करके तो परचेज करती हैं, और पिछले 2-3 बैचेस जो थे वो सिंध गवर्नमेंट ने उसकी पेमेंट नहीं की थी, उसके बावजूद पिछले दिनों जब रेबीज की एक बहुत ज्यादा वाकयात सिंध में आए थे तो एनआईएच ने दोबारा से उनको एक बैच दिया था उनकी जरूरत को पूरी करने। प्रोविंशियल गवर्नमेंट का काम होता है कि वो अपने स्टॉक्स को पूरा रखे और वो पेमेंट के ऊपर एनआईएच से वो जितनी मर्जी वैक्सीन चाहे वो ले सकती है। जिल्लाहुमा सप्लीमेंट्री प्लीज। जिल्लाहुमा मैडम, जिल्लाहुमा ये जिल्लाहुमा मैडम प्लीज। शुक्रिया जनाब स्पीकर। ये मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट मसला यहां बयान करना चाहूंगी। डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा ने नियम के हवाले से कुछ बात की है तो मैं थोड़ी सी वजाहत करना चाहूंगी। इस हॉस्पिटल को ग्रीन हॉस्पिटल की कैटेगरी में डाला तो गया है, लेकिन गुज़िश्ता 5-6 महीनों से मैडम इससे रिलेटेड नहीं है क्वेश्चन। रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन ये मसला बहुत दिनों से चल रहा है, मैं इसको हाईलाइट करना चाहती हूँ। इस रिलेटेड क्वेश्चन चल रहा है तो मैं देखता हूँ कि अच्छा जो प्लीज आप अपनी बात कंप्लीट कर लें फिर आप बात कर, जी कर दीजिए सर प्लीज। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच।
असल में ये मसला बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं गुज़िश्ता 6 महीनों से इस प्रोजेक्ट पे काम कर रही हूँ। इस हॉस्पिटल को मैं अपने सामने तबाह बर्बाद होता देख रही हूँ। मैं हर फोरम पे जा चुकी हूँ, हर एक चैनल अप्लाई कर चुकी हूँ। इसकी मैनेजमेंट की कमजोरियां और नालायकियां बयान करूं या हम अपनी बदकिस्मती को रोएं कि कोई भी शख्स उठकर इस हॉस्पिटल की तरफ मुतवज्जा नहीं हुआ। इस मैनेजमेंट के साथ मसला यह है कि या तो वो केपेबल नहीं है या उसकी अपनी इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि वहां जितने भी टॉप के सर्जन वहां काम कर रहे हैं उनको फैसिलिटेट करना मैनेजमेंट का काम होता है, हुकूमत का काम नहीं होता। मैडम आप एक काम करें, आप मुझे एक स्पेशल कॉलिंग अटेंशन दे दें, मैं आपकी कॉलिंग अटेंशन लेके ले लूंगा क्योंकि स्पेसिफिक इस पे हम डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, आप मुझे कॉलिंग अटेंशन मुझे दे दें ताकि मैं खुद उसको देखूं और मैं कमेटी में भेज दूं उसको फिर। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर शाजिया सोबिया। थैंक यू सर। सर क्वेश्चन चल रहा था वैक्सीनेशन पे। सर मेरा क्वेश्चन ये है सप्लीमेंट्री के, सिंध से सूबे वाइज मुझे ये बता सकते हैं कि कितने केसेस रिपोर्ट हुए और सिंध की तरफ से वैक्सीनेशन कितनी प्रोवाइड की गई है सिंध को और कितनी दफा आपको वैक्सीनेशन के लिए कहा गया, और ग्रीन हॉस्पिटल जो आपने एक बना दिया है तो वहां के जो डिसेबल पेशेंट्स हैं वो अब कहाँ रेफर होंगे और उनके लिए क्या फैसिलिटीज हैं, क्या उनको कहीं पे भेजने का कोई इंतजाम किया गया है? प्लीज डॉक्टर नौशी हामिद प्लीज। सर सिंध में कितने रेबीज के कुत्ते काटने के केसेस हैं वो तो सिंध गवर्नमेंट के पास उसका रिकॉर्ड होगा, उनके हॉस्पिटल्स के पास, मगर वो जितनी रिक्वायरमेंट भेजते रहे हैं वो उनकी रिक्वायरमेंट पूरी हुई है। बीच में मैंने जैसा कि बताया थोड़ा सा डिले इसलिए हुआ था कि नॉन पेमेंट की वजह से, पर उस इशू को देखते हुए कि चूंकि वहां पे केसेस बहुत ज्यादा आए थे फिर पेमेंट के बगैर ही NIH ने उनको वो बैच भिजवा दिया था जितनी रिक्वायरमेंट उन्होंने मांगी थी पिछले साल से। और निम के हवाले से वो पहले भी डिस्कशन हो गया सर, उसको अब ग्रीन डिक्लेयर कर दिया और 2-1 दिन हुए वहां पे सर्जरी शुरू हो रही है, मगर उसके ऊपर मजीद काम करने की जरूरत है, वो वाकई जो है उस हॉस्पिटल को तवज्जो की जरूरत है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन शेख रुहेल अजहर साहब, नॉट प्रेजेंट। मुख्तरमा नुसरत वाहिद, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 52 विल द मिनिस्टर सप्लीमेंट्री प्लीज। जी supplementary is what has happened in Sindh, does Sindh government is cooperating with the federal health services? Dr. Nausheen, does Sindh government is cooperating with the address the chair please. Okay, because she has to give the answer, that's why I was addressing her. I'm asking, does the Sindh government is cooperating with the federal health services, because most of the cases Sindh government is not cooperating with federal जी, government. डॉक्टर नौशीन हामिद प्लीज। सहूलत कार्ड है ये फेडरल गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है और ये फेडरल गवर्नमेंट जो है वो ICT को, GB को और आजाद कश्मीर को, जो पहले मर्ज्ड एरियाज में अब आ गया फाटा को, और सिंध में थरपारकर के एरिया को जो है वो फेडरल गवर्नमेंट जो है वो कार्ड्स प्रोवाइड कर रही है। प्रोविंसेस जो हैं KP जो है वो अपना तमाम मामला जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। पहले वहां पर भी पॉवर्टी इंडेक्स को देख के किया जा रहा था, अब KP की तरफ से भी ये अनाउंसमेंट हुई है कि तमाम पॉपुलेशन को दिया जाएगा। पंजाब भी जो है सर वो अपने रिसोर्सेज के साथ वो कार्ड दे रहे हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली सिंध गवर्नमेंट ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया और वो इस प्रोजेक्ट को आगे लेके चलने को तैयार नहीं है, मगर फेडरल गवर्नमेंट ने एज अ गुड जेस्चर थरपाकर की तमाम पॉपुलेशन को बिला तफरीक जो है वो अपनी तरफ से हेल्थ कार्ड प्रोवाइड किए हैं और वहां के ऊपर काफी सारे जो हैं एडमिशन्स भी हुए हैं और लोग उस फैसिलिटी को यूज भी कर रहे हैं। इस वक्त तकरीबन टोटल फैमिलीज जो पूरे पाकिस्तान में एनरोल हो चुकी हैं वो 7 मिलियन फैमिलीज हैं, दैट मींस 40 मिलियन इंडिविजुअल्स, और इस पे 1 मिलियन हॉस्पिटल विजिट्स हो चुके हुए हैं और टोटल एडमिशन जो है 3 लाख लोग जो है इन कार्ड्स के जरिए इसका फायदा उठा चुके हैं हॉस्पिटल एडमिशन का, और 10 अरब रुपया जो है वो अभी तक इसके ऊपर खर्च किया जा सका है। उस्मान रियाज प्लीज सप्लीमेंट्री। थैंक यू सर। मेरा सर क्वेश्चन ये है कि सेहत सहूलत कार्ड हासिल करने का तरीका क्या है और इसके अंदर किन कौन कौन लोग एलिजिबल हैं कि उनको ये कार्ड मिल सकता है? जी डॉक्टर नौशीन प्लीज।
सर वैसे तो जैसे मैंने बताया कि जिन जिन लोगों को दिया गया, इसके अलावा डिसेबल्ड लोगों को भी, तमाम को बिला तफरीक के वो किस सोशल स्टेटस से ताल्लुक रखते हैं उनको दिया जा रहा है, तमाम ट्रांसजेंडर्स को दिया जा रहा है, और जैसे मैंने बताया था कि फाटा की और केपी की तमाम पॉपुलेशन जो न्यूली मर्ज्ड एरियाज के साथ केपी है उसकी तमाम पॉपुलेशन को दिया जा रहा है। पंजाब के अंदर जो एक बिलो पॉवर्टी लाइन जो एक इंडेक्स मुकर्रर की गई है उसके नीचे जितने लोग उस क्राइटेरिया पे आते हैं उनको दिया जा रहा है। इसी तरह इस्लामाबाद में जीबी और एजेके वगैरह में भी जो है वो पॉपुलेशन को प्रोवाइड किया जा रहा है, एजेके में और जीबी में। इस्लामाबाद में जो है वो वहां पर भी पॉवर्टी इंडेक्स वाला क्राइटेरिया फॉलो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सईद आगा रफीउल्लाह साहब प्लीज, क्वेश्चन नंबर प्लीज। सर 53 आंसर बी टेकन एज सप्लीमेंट्री प्लीज। सर यहां पर मिनिस्टर साहब फरमाते हैं कि जो हजाज के लिए जो पैसे हम लेते हैं और वो जो जमा होते हैं और उसके ऊपर जो इनकम आती है वो हम खर्च करते हैं इन्हीं हजाज कराम के ऊपर, वहां पर इनकी फलाह बहबूद या उनके इस्तेमाल में। इस दफा चूंकि ये हज नहीं होने जा रहा, अल्लाह करे हो जाए, वैसे जो हालात और माहौल है उससे नहीं, तो क्या ये पैसे उन लोगों को वापस किए जाएंगे? इस पैसे का इस्तेमाल कौन करेगा, ये पैसा कौन लेके जाएगा? और एक वजाहत भी मैं कादरी साहब से पर्सनली चाहूंगा कि एक इस्लामी नजरियाती कौंसिल का भी एक फैसला है इस हवाले से, तो थोड़ी हमारी रहनुमाई फरमाए, रोशनी डालें ताकि कौम और हम सब इससे कुछ फायदा उठा सकें। शुक्रिया। हक कादरी साहब प्लीज। शुक्रिया स्पीकर साहब। ये इस साल का हमने दिया है फिगर कोई 50 अरब के करीब पैसा हुज्जाज कराम के आज़मीन हज का जमा हुआ था, और उसमें तकरीबन हमने उसको मुख्तलिफ बैंक्स के जो शरिया इस्लामिक बैंकिंग के अकाउंट से उसमें रखा था, और उसे तकरीबन 49 करोड़ रुपया जो है वो मिल गया है। हमारा स्पीकर साहब एक पिलग्रम वेलफेयर फंड है PWF, और वो हुज्जाज कराम के तमाम इमरजेंसी की कैफियत का या रेगुलर जो उनकी जरूरियात होती है उसका ख्याल रखती है। ये आज इस साल का भी और पिछले सालों का भी जब भी जितना भी आया है उस फंड्स में जाता है। उस फंड्स में मेडिसन हुज्जाज कराम के, वैक्सीन्स, इश्तहारात जो हम देते हैं, मुआविनीन और सीजनल स्टाफ के TA DA और उनके टिकट्स वगैरह, वहाँ स्टे के इंतजाम, पिछले 2 साल से हम मुसलसल तरबियती इज्तिमात कर रहे हैं हुज्जाज के भी और मुआविनीन के भी जो सीजनल स्टाफ है उनका भी, इसी तरह जो हुज्जाज कराम के स्टिकर्स और ब्रेसलेट्स और लॉकेट्स बनते हैं जिससे उनका तारुफी सारा डेटा मौजूद होता है, इस फंड से होती है। तकरीबन 1 अरब के आसपास तो सिर्फ इसके मेडिसिन सालाना हमारे मेडिसिन और जो वैक्सीन है उसके आते हैं, तो वो सारे अखराजात इससे पूरे। तो ये फंड, ये पैसा जो आता है इस साल का भी, ये पिलग्रम वेलफेयर फंड में जाएगा। जी जी शुक्र था जमानी प्लीज। बहुत शुक्रिया जनाब स्पीकर। सर मैं आपकी तवज्जो से मिनिस्टर साहब से ये पूछना चाहूंगी कि जैसे कि ये फंड की बात हो रही है PWF की, तो इस वक्त उसमें टोटल कितना फंड मौजूद है? और दूसरा ये कि इस वक्त मक्का मुकर्रमा में पाकिस्तान हाउस नहीं है, जिसकी वजह से पाकिस्तानी हाजियों को बहुत प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं, और मदीना मुनव्वरा में 2 पाकिस्तान हाउस थे जिसमें से एक डिमोलिश हो चुका है, एक अभी बाकी है। तो जो डिमोलिश हो चुका है उसकी जो पेमेंट मिली है, क्या मौजूदा मिनिस्ट्री जो है वो ये सोच रही है कि मक्का और मदीना, मदीना में भी एक और हाउस ले लें और मक्का में भी पाकिस्तान हाउस की जो अशद जरूरत है, तो क्या इनका कोई ऐसा है प्लान कि पाकिस्तान हाउस मक्का फौरन लिया जाए? शुक्रिया। जी मिनिस्टर साहब प्लीज। जी फाजिल रुकन साहबा ने एक अहम चीज की तरफ इशारा किया है, और वो वाकई मक्का मुकर्रमा में पाकिस्तान हाउस पाकिस्तानी हुज्जाज आज़मीन हज की बेहतर खिदमत की भी एक्टिविटीज वहां से होती है,
और एक पाकिस्तान की मक्का मुकर्रमा में एक अलामत की तौर पर भी उसका वजूद बहुत जरूरी है, जो कि गुज़िश्ता तकरीबन 8 साल से या 9 साल से कोई नहीं है। तो हम इस पे जो हमारा मदीना मुनव्वरा में एक पाकिस्तान हाउस डिमोलिश हुआ है, उसका पैसा कोर्ट के ऑर्डर पे उन्होंने रखा हुआ है, हम उस पे उनके साथ लगे हैं कि वो हमें दे दें, और अवलीन जरूरत हमारी मक्का मुकर्रमा में है, और अगर फिर मुनासिब उसमें इंतजाम हो सका तो मदीना शरीफ में भी हम करेंगे। हम कोशिश कर रहे हैं सऊदी हुकूमत से कि वहां पे हमें कोई जगह वो गिफ्ट में दे दे, और हम दोनों जगहों पे मदीना मुनव्वरा मक्का मुकर्रमा दोनों जगहों पे पाकिस्तान हाउस बना सके। जी नेक्स्ट क्वेश्चन जनाब जुल्फकार अली बहन, जनाब जुल्फकार अली बहन नॉट प्रेजेंट, जनाब जेम्स इकबाल साहब नॉट प्रेजेंट, कौन, जनाब मोहम्मद असलम खान नॉट प्रेजेंट, जनाब केशमल केल दास नॉट प्रेजेंट, आगा हसन बलोच साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। क्वेश्चन नंबर प्लीज 59-8 सर, आंसर भी टेक एन एजेंट सप्लीमेंट्री प्लीज। जनाब स्पीकर साहब, मैंने जो क्वेश्चन पूछा था मिनिस्टर साहब से, उन्होंने इसके जवाब में लिखे कि मुंसलिक कौमी असम्बली की लाइब्रेरी में रख दिया गया है, हालांकि सर उन्हें यहाँ पे नेशनल असम्बली के फ्लोर पे क्वेश्चन का जवाब देना था, तो उन्होंने लाइब्रेरी में रख दिया, आया कौन से अकाय के जो छुपाना चाहते हैं, जी ऐसे से पूछा जाए। आली आमदा, मैडम आली आमदा प्लीज। थैंक यू स्पीकर साहब एंड थैंक यू ऑनरेबल मिनिस्टर ऑनरेबल मेंबर। मैं सिर्फ सर इतना बताना चाहूंगी कि इन्होंने जो डेटा मांगा था ना, वो डेटा बहुत ज्यादा था, बिकॉज अगर केसेस की मैं इनको एक समरी बता देती हूँ, हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज और इसकी ऑर्गेनाइजेशन के जो डायरेक्टली इन्वॉल्व केस हैं वो तकरीबन 20 केसेज हैं। तो अब उन 20 केसेज में ये हमसे पूछ रहे हैं, जो हमसे ये डिटेल ले रहे हैं, वो हमसे पूछ रहे हैं कि एप्लीकेंट का नेम, रिट का नंबर, उसका सब्जेक्ट और उसका प्रेजेंट स्टेटस। तो सर ये तकरीबन कोई मेरे ख्याल में 25-30 पेजेस का सवाल है, इसलिए इसको लाइब्रेरी में रखवाया गया। फर्दर ये कहते हैं तो हम मिनिस्ट्री में इनको ब्रीफिंग दिलवा देते हैं और ये सारा उधर से डेटा, मेरे पास ये डेटा है, मैं फाइल इनको दे देती हूँ। हमारे पास भी है, हम आपको दे सकते हैं। जी जी अली गौहर खान साहब सप्लीमेंट्री प्लीज। जनाब स्पीकर, जनाब स्पीकर, पार्लिमानी सेक्रेटरी साहिबा ने जो मतलब जवाब दिया है, मेरा ख्याल है कि ये कतई तौर पर मुनासिब नहीं है। इनको कम अज कम चंद केसेस की डिटेल बताना चाहिए थी, और आपने देखा है कि अक्सर यही होता है कि जो वज़रा साहिबान हैं ये प्रॉपर तैयारी के साथ नहीं आते, और इसी तरह से मतलब है कि वो टालने की कोशिश करते हैं। और कई दफ़ा जनाब स्पीकर ये भी हुआ है के जो क्वेश्चन किए गए उनके प्रॉपर सही ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस भी सर मतलब है कि वो उसके फैक्ट्स एंड फिगर सही नहीं होते, तो इसका आप काइंडली नोटिस लें और इनको ये बताएं कि वो किस किस्म के केसेस हैं, ये उनको क्यों पोशीदा रखना चाहते हैं और इसमें राज क्या है। जी आली हमजा वाले प्लीज। थैंक यू स्पीकर साहब एंड थैंक यू ऑनरेबल मेंबर, बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन इन्होंने उठाया, लेकिन मेरा ये ख्याल है कि मैं इनको बता सकती हूँ कि केसेस कौन कौन से इन 20 केसेस में से, जिसमें मेन रिस्पॉन्डेंट हमारी मिनिस्ट्री है, मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज और प्रोडक्शन से रिलेटेड 3 केसेस हैं, यूटिलिटी स्टोर से रिलेटेड 1 केस है, पटैक्स से रिलेटेड जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है 2 केसेज है, और जो हमारा पाकिस्तान स्टील मिल है उससे रिलेटेड 14 केसेज है। सर जो केसेस का क्राइटेरिया है, बेसिकली केसेस का क्राइटेरिया ये है कि कुछ लोगों को अगर किसी चीज के ऊपर उनको ये इशू किए गए, नोटिसेस इशू किए गए, तो वो आपको पता है अदालतों में चले जाते हैं और स्टे ले लेते हैं। सो इस टाइप के केसेस हैं, और पाकिस्तान स्टील मिल के केसेस तो सबको पता है। अगर पर्टिकुलरली मेरे मेंबर जो जिन्होंने क्वेश्चन रेज किए कोई केस के बारे में वो मुझसे पूछना चाहते हैं, तो मैं अभी उन्हें ब्रीफ कर देती हूं, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है कि 20 केसेस जिनके एप्लीकेट्स, उनका रिट, उनका करंट स्टेटस और जितना तफसील से मिनिस्ट्री ने जवाब दिए, मेरे ख्याल में इनकी सेटिस्फेक्शन के लिए ये काफी होना चाहिए। अदरवाइज मैं खुद कह रही हूं कि मैं पर्सनली भी उनको बता सकती हूं और मिनिस्ट्री भी उनको ब्रीफिंग दे सकती है। थैंक यू सर।
जी नेक्स्ट क्वेश्चन मुख्तरमा तायरा औरंगजेब नॉट प्रेजेंट प्रेजेंट प्लीज थैंक यू स्पीकर साहब क्वेश्चन नंबर 59 आंसर बी टेकन एज रेड सप्लीमेंट्री प्लीज मेरा मिनिस्टर साहब से ये सवाल है साहबा से कि जिन लोगों की रजिस्ट्रेशन इन्होंने बताया कि हम नादरा से डाटा देते हैं मैंने थैलेसीमिया के सेहत कार्ड के बारे में पूछा था क्या उन्हें फैसिलिटेट किया जा रहा है तो जिन लोगों की नादरा में रजिस्ट्रेशन नहीं और वो खुदा ना खास्ता गरीब पसमानदा खानदान वो कहाँ से सेहत के लिए सेहत कार्ड लेंगे इन्होंने कहा ऐसी कोई तजवीज दे रहे गौर नहीं ये सिर्फ नादरा के डाटे पर डिपेंड कर रहे हैं जरा बता दें जी डॉक्टर नौशीन हामिद प्लीज सेहत सहूलत कार्ड तो जाहिर सी बात है कि डेटा के थ्रू ही प्रोवाइड किए जाएंगे कि जो डेटा नादरा के पास मौजूद है और ये बिस्प का एक सर्वे किया गया था जिसमें पॉवर्टी इंडेक्स को डिटरमिन किया गया था और उसमें बहुत सारे क्राइटेरियाज रखे गए थे जिसके जरिए असेस किया जाता था कि उस घर के माशी हालात कैसे हैं तो ये जैसा कि यहाँ बताया कि जो उसमें 32.5 से कम जिनका स्कोर आता था उनको इसके लिए एलिजिबल समझा जाता था और सर वैसे भी ये जो सेहत सहूलत कार्ड है ये उन पे अप्लाई करता है जिनको हॉस्पिटल एडमिशन की जरूरत होती है और हॉस्पिटल का ये जो इंडोर फैसिलिटीज है उसके लिए ये दिया जाता है और जिन थैलेसीमिया के पेशेंट्स को चूंकि उनको तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन की जरूरत होती है जो हॉस्पिटल में एडमिशन के साथ ही वो ब्लड दिया जाता है तो सेहत सहूलत कार्ड जिन जिन फैमिलीज के पास है उनके बच्चों को ये सहूलत प्रोवाइड की जा रही है इस कार्ड के थ्रू मगर मैं समझती हूँ कि हमारी ऑनरेबल मेंबर की ये बहुत अच्छी एक रिकमेंडेशन है कि जिस तरह डिसेबिलिटीज वाले लोगों को बिला तफरीक दिया गया है जिस तरह ट्रांसजेंडर्स को दिया गया है तो थैलेसीमिया भी एक बहुत बड़ी डिसेबिलिटी है इसको भी कंसिडर करके मुल्क में मौजूद तमाम थैलेसीमिया के पेशेंट्स को भी देना चाहिए इनकी ये तजवीज मैं जरूर आगे पहुंचाऊंगी क्योंकि ये बहुत अच्छी तजवीज है जी खुर्रम दस्तगीर साहब सप्लीमेंट्री प्लीज शुक्रिया जनाब स्पीकर मेरा वजीर मौसूब से सवाल है कि पाकिस्तान को पिछले चंद माह से जिस कोरोना की मुहिब वबा का सामना है क्या कोरोना से लड़ने में भी सेहत सहूलत कार्ड ने या उसके जो जेरे कार मुख्तलिफ फैसिलिटीज हैं कोई रोक ऑफिस में मिलो मुझे पता चले मैं क्या कह रहा हूं जी मैडम प्लीज डॉक्टर साहब जैसा कि मैंने बताया था कि सेहत सहूलत कार्ड हर हॉस्पिटल एडमिशन के ऊपर जो है वो अप्लाई होता है और इसमें तमाम सर्जरीज और तमाम इन पेशेंट जो फैसिलिटीज हैं जो भी एडमिट होते हैं उसको इसके जरिए जो है वो सहूलत मिलती है वो कोरोना के पेशेंट्स जिनको किसी कॉम्प्लिकेशन की वजह से या ज्यादा डिजीज सिवियर होने की वजह से हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ता है अगर वो उन हॉस्पिटल्स में जाएंगे जो कि सेहत सहूलत कार्ड के साथ रजिस्टर्ड हैं और ये पाकिस्तान में तकरीबन 300 से ज्यादा हॉस्पिटल्स हैं जो सेहत सहूलत कार्ड के साथ रजिस्टर्ड हैं अगर वो उन हॉस्पिटल्स में जाएंगे तो उनको डेफिनेटली जो है जी वो फ्री सर्विसेज मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जनाब जेम्स इकबाल साहब नॉट प्रेजेंट जी मौलाना अब्दुल अकबर चत्राली शुक्रिया जनाब स्पीकर जनाब स्पीकर पार्लियामेंटारियज में जो टेस्टिंग का निजाम था उस क्वेश्चन नंबर है जी 63 आंसर भी टेकन एज दैट सप्लीमेंट्री प्लीज जनाब स्पीकर मैंने सवाल किया था कि यहाँ जो टेस्टिंग हो रही है उसमें यह कि एक मरीज जब आता है एक बंदा आता है टेस्टिंग के लिए तो उसके बाद दस्ताने तब्दील करने चाहिए मैं खुद भी वहां गया था दो दफा मैंने टेस्टिंग की लेकिन वो दस्ताने तब्दील नहीं किए गए यहाँ कहा गया है कि किए हैं तो अब इसका फैसला कौन करेगा सवाल मेरा यह है कि क्या मैं झूठ बोलता हूं या ये झूठ बोल रहे हैं डॉक्टर नौशीन हामिद प्लीज ऑनरेबल मेंबर को मैं बिल्कुल भी ये नहीं कहूंगी कि वो गलत बयानी करें उनकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल दुरुस्त होगी मगर जिस वक्त वो वहां पे टेस्ट करने गए थे और चूंकि एनआईएच की टीम वहां पे मौजूद थी और वो मेंबर्स को फैसिलिटेट करने के लिए पार्लियामेंट लॉजिस की डिस्पेंसरी में सेंटर बनाया गया था ताकि मेंबर्स को दूसरी लेबोरेटरीज में ना जाना पड़े और उनकी डोर स्टेप के ऊपर उनको कोरोना टेस्टिंग की फैसिलिटी मिले तो अगर इनको उस वक्त कोई कंप्लेंट थी तो मेरी दरखास्त है कि ये उस वक्त फौरी तौर पर हमें उसका इतला देते क्योंकि
लिए तो SOPs का तकाजा है कि हर पेशेंट के लिए जो है वो ग्लव्स जो है वो बदल कर और पूरी हाइजीन को मद्देनजर रख के सैंपल लेना है। तो अगर ये उस वक्त रिपोर्ट करते तो उसके ऊपर फौरी तौर पर जो है वो एक्शन होता। अगर अभी भी कोई कंप्लेंट होगी तो मुझे बता दें, मैं इंशाल्लाह ताला उसके ऊपर फौरन एक्शन करवाती हूँ। जी अली वजीर, सप्लीमेंट्री प्लीज। शुक्रिया जनाब स्पीकर। मेरा सवाल ये है कि आया ये अमर वाक्य कि फेडरल फ्लड कमीशन ने मुख्तलिफ स्कूलों में फंड्स खर्च किए हैं? नहीं नहीं अली वजीर साहब, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, सप्लीमेंट्री। तो इस हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर वो हमें ये बता दे, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि जवाब मौसूल नहीं हुआ है। ओके, वो मैं खुद अलग वो मुश्ताक साहब बता रहे कि वो किधर से। अच्छा डिपर हो गया, नेक्स्ट में आ जाएगा। जी मेलानी साहब, मकेश कुमार, डॉक्टर महेश कुमार। जी थैंक यू। कोविड के हवाले से जो टेस्टिंग हो रही है वो 15 जून को 31,000 टेस्टिंग पाकिस्तान में हुई थी। अभी टेस्टिंग 50,000 से ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन अभी 20,000 से भी कम हो रही है, तो ये क्यों हो रही है? जी पार्लियामेंट लाइजेस के बारे में क्वेश्चन है, लेकिन चलो आप इसके ऊपर जो है ना प्रेस क्वेश्चन लेके आए। बहरहाल आप अगर कुछ कहना चाहती हैं मैडम डॉक्टर। सीली जवाब मेरे पास मौजूद है और इसका कॉलिंग अटेंशन नोटिस अभी आ रहा है, अगर आप इजाजत दें तो उसके जवाब में मैं ये इसका तफसीली जवाब आपको दे दूंगी। जी यस ठीक ठीक पालेंगे इस पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जनाब सलाउद्दीन साहब। सलाउद्दीन साहब नॉट प्रेजेंट। मौलाना अब्दुल अकबर चतराली, क्वेश्चन नंबर। शुक्रिया जनाब स्पीकर। 65 आंसर भी टेकन एज रेड, सप्लीमेंट्री प्लीज। जनाब स्पीकर यहाँ जवाब जो दिया गया है कि एक तो ये कहा गया है कि जो जरूरी अद्वियात हैं उसमें 5.13 और जरूरी और कम कीमत के अद्वियात में 7.34% इजाफा किया गया। जनाब स्पीकर जब बाजार खरीदते हैं, पहले अगर वो 70-80 रुपए का था, अब जो है 150-200 रुपए का है और बल्कि उससे भी अभाव है, और जो 300 रुपए का था वो जाकर 1200-1300 का है, तो ये 5% से तो इतने नहीं बढ़नी चाहिए। इसकी वजूहत क्या है, क्यों बढ़ गई है इतनी? डॉक्टर नौशीन हामिद प्लीज। सर इसके ऊपर मैं थोड़ा सा आपको तफसील से बताना चाहूंगी कि 2018 के जून में एक कैबिनेट मीटिंग हुई थी जिसके अंदर ये फैसला किया गया था कि जो भी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है जो कि 1 जुलाई को अनाउंस होती है और वो आपको महंगाई की शरह बताती है और स्टेटिस्टिक्स ऑफ ब्यूरो जो है वो उसको इश्यू करता है, तो जिस वक्त वो इश्यू होती थी तो उन्होंने ये फैसला किया था कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो हैं वो जैसे ही ये CPI का रेशियो आएगा वो 7% एसेंशियल मेडिसिन के लिए और 10% जो है नॉन एसेंशियल मेडिसिन के लिए अपनी प्राइस जो है वो खुद बढ़ा सकेंगी। तो सर ये चीज मुनासिब नहीं थी, क्योंकि वो जब खुद उसको बढ़ाते थे और वो कैबिनेट से या मिनिस्ट्री से उसका अप्रूवल या ड्रैप से उसका अप्रूवल नहीं लेते थे तो उस पर चेक एंड बैलेंस नहीं रहता था। ये पिछले दिनों ये चीज जो है ये कैबिनेट में डिस्कस हुई थी और चूंकि 1 जुलाई गुजरी है तो तमाम फार्मास्यूटिकल कंपनी से ये कहा गया था कि चूंकि कोविड की सिचुएशन है तो इस वक्त आप लोगों ने ये जो 7% और 10% की जो शिक है इसको अप्लाई नहीं करना, और जब तक कोविड की सिचुएशन गुजर रही है हम इस चीज को जो है वो दवाइयों की प्राइसेस नहीं बढ़ाएंगे। तो सर उन्होंने उस वक्त ये फार्मा ब्यूरो वालों ने फार्मास्यूटिकल जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे उन्होंने इस पे एग्री किया था, मगर उसके बाद तकरीबन 100 से ज्यादा एप्लीकेशंस उनकी तरफ से आ गई प्राइसेस बढ़ाने के लिए, जिसके ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने फौरी तौर पे एक्शन लिया और कल उन्होंने एक अपना ऐलामिया और एक प्रेस रिलीज जारी की है कि जो लोग भी अपनी इस कमिटमेंट को कि सितंबर से पहले प्राइसेस बढ़ाने की कोविड की सिचुएशन में कोशिश करेंगे उनके खिलाफ जो है वो स्टेप अप प्रोसीजर के थ्रू जो है वो गवर्नमेंट जो है वो एक्शन लेगी। तो सर ये पिछले साल जो CPI इंप्लीमेंट हुआ था 7% और 10% का, वो कुछ लोग फौरी तौर पे जुलाई में नहीं करते, कोई 6-7 महीने ठहर के करते हैं, मगर वो एक रूल के तहत था और उसके तहत वो प्राइसेस बढ़ती हैं, मगर अब मजीद जो है वो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर नोटिस भी ले लिया और एक्शन भी लेगी। कादर पटेल साहब सप्लीमेंट्री प्लीज। सर थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया आपका।
सर मैं पूछना चाहूंगा कि दवाओं की कीमतों में सबको पता है 400% से ज्यादा इजाफा हुआ और फिर अब 10% मजीद इजाफा हो रहा है। पिछली बार जो 400% इजाफा हुआ उस पर प्राइम मिनिस्टर साहब ने नोटिस लिया और हस्ब रिवायत नोटिस के बाद मजीद इजाफा हुआ और वजीर साहब को भी जो है वहां उनकी वजारत से हटाया गया। मेरा सवाल यह है कि उन वजीर साहब को क्या सजा मिली, क्या तहकीकात हुई और अगर वो जुर्म था तो फिर ये जुर्म दोबारा दोहराया क्यों गया और 10% मजीद इजाफा क्यों किया गया? आपका क्वेश्चन रिलेवेंट नहीं है जी। डॉक्टर मेहरान रजाक, सॉरी डॉक्टर मेहरी रजाक नहीं है चीज पिछले, ये मैंने कहा है नहीं है रेलिवेंट जी। प्लीज सर वजह क्या है? डॉक्टर मेहरी रजाक प्लीज। ये तो कोई बात ही नहीं हुई कि ये रिलेटेड नहीं है प्राइस का जी। प्लीज प्लीज मैडम प्लीज। प्लीज नहीं आपका रेलिवेंट नहीं है ना बस जी। प्लीज मैडम प्लीज मेहरी रजाक प्लीज। क्वेश्चन क्वेश्चन स्पीकर साहब ये आप एक क्या बात है पर क्यों दो जो है ना नहीं आप देखें इससे पूछ रहे हैं ना प्राइस पूछ रहे हैं ना रेलिवेंट नहीं है मैंने कह दिया रेलिवेंट नहीं है बस। आप करते क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन जनाब सलाहुद्दीन साहब नेक्स्ट क्वेश्चन सलाहुद्दीन साहब नॉट जो हजार। जनाब स्पीकर दवाइयों का मसला जो है उसकी पब्लिक इंपॉर्टेंस जो है हम डिनाई नहीं कर सकते। पिछले दो साल में कई गुना जो है दवाइयों की कीमत जो है आगे चली गई है और खुसूसन कोरोना के दौरान दवाइयों की कीमत बढ़ाना जो है ना इट्स हाइट ऑफ इनसेंसिटिविटी। और पिछले साल के निस्बतन आप बेशक एक पार्लियामेंट्री कमेटी बना दें सिर्फ दवाइयों की प्राइसेस के ऊपर कि पिछले दो साल में दवाइयों का क्या हाल हुआ है। मैं इस क्वेश्चन को जनाब कमेटी में भेज दूंगा। नहीं आप जी जी। जनाब आप इनको सिर्फ डायरेक्ट कर दें गवर्नमेंट को। एक मिनट देखिए मैं इस हाउस को चेयर करता हूं मुझे पता होता है कि कौन सा क्वेश्चन रिलेवेंट होता है क्वेश्चन नहीं। मैं किसी के साथ बात नहीं हूं मैं उसके मुताबिक करूंगा। और प्लीज जनाब स्पीकर जी जनाब स्पीकर जनाब स्पीकर ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सूरत हाल है दवाइयों की कीमत की। आप इमेजिन नहीं कर सकते कि इस कोरोना ने दवाइयों का क्या हाल हुआ है। कई डेथ्स जो है कोरोना की सिर्फ दवाइयों के महंगाई की वजह से हुई है। तो मैं अगर आप एक एक्सेप्शन करें कि कोई और तरीका ढूंढ लें स्टैंडिंग कमेटी में ये इशू भेज दें कोई स्पेशल कमेटी बना दें कि ये दवाइयों का हाल क्या हुआ है पिछले दो साल में खुसूसन कोरोना के। मैं इसको स्टैंडिंग कमेटी में रेफर करता हूं जी रेफर टू स्टैंडिंग कमेटी। आप ऑर्डर कर रूलिंग दे दें इसको। मैंने दे दिया जी हमने रेफर कर दिया स्टैंडिंग कमेटी को जी। नौशीन आमिद प्लीज। दवाइयों की प्राइस जो है वो खुद ब खुद नहीं बढ़ती। ड्रग प्राइसिंग पॉलिसी है ड्रैप एक्ट है 1976 उसके अलावा ड्रग प्राइसिंग पॉलिसी 2018 है और मेरे ऑनरेबल मेंबर जो ये इतराज कर रहे हैं ये पॉलिसी इनकी अपने शाहिद खाका नवासी साहब जो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे उनकी कैबिनेट ये पॉलिसी बनाकर गई हुई है सर। और जो दवाइयों की प्राइस और उसके अलावा वो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर भी जो उसका था दवाइयों की प्राइस बढ़ाने का वो इनकी कैबिनेट में डिसाइड हुआ था सर। और उसके तहत ये जो प्राइसेस बढ़ी थी उसके ऊपर गवर्नमेंट ने एक्शन लिया था 480 दवाइयों को कम करने के लिए कहा था उसके एडवर्टाइजमेंट्स भी आए थे अखबार में मगर वो फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो हैं वो फौरी तौर पे जो है वो कोर्ट में चली गई और सबसे ज्यादा सर उनको फैसिलिटेट सिंध हाई कोर्ट करता था और सिंध हाई कोर्ट ने उन लोगों को स्टेज दिए थे जिसकी वजह से उन्होंने अपनी प्राइसेस को कम करने से इनकार किया था सर। अब ये 55 केसेस जो थे वो वहां पर सिंध हाई कोर्ट में हुए थे उसमें से 50 केसेस जो है वो मिनिस्ट्री जो है वो उसको खत्म करा चुकी है 5 केसेस पेंडिंग है
और अब वो लोग जो है वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए हैं और रिजल्ट जो है वो अवेटेड है। तो सर ये इनके अपने किए हुए बातों की वजह से, इनकी अपनी बनाई हुई पॉलिसीज की वजह से प्राइसेस बढ़ी। जनाब मोहम्मद असलम, नेक्स्ट क्वेश्चन। जनाब असलम खान साहब, असलम खान साहब नॉट प्रेजेंट। मुख्तरमा तारा औरंगजेब, मुख्तरमा तारा औरंगजेब। थैंक यू स्पीकर साहब। क्वेश्चन नंबर 68 प्लीज जी। 68 आंसर बी टेकन एज इट। सप्लीमेंट्री प्लीज। मेरा ये पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहब से सवाल है कि 90 के करीब रेलवे के हादसात हुए, तो इसकी एक तो बताएं वजूहत क्या है रेलवे के इतने हादसात की, दूसरा जो लोग मुतासर हुए जी उनके लवाही टीम को क्या तमाम मुआवजा दे दिया गया है, और ये भी बता दें कि तमाम ट्रेनें कब तक बहाल हो जाएंगी, और कराची सर्कुलर रेलवे का क्या हुआ, हुकूमत ने बहुत बड़ा ऐलान किया था अभी तक उसमें कोई पेशरफ्त नहीं। थैंक यू जी। जनाब फरुख अबीब साहब। शुक्रिया स्पीकर साहब, हमारी मौजूद रुकने असेंबली ने काफी सारे सवाल जो हैं वो एक ही सवाल के अंदर पूछ लिए हैं, और जो उनका मुतलका सवाल था ये उसके मुतलक सिर्फ इनका एक कोरोना की दौरान जो है वो ट्रेन के हवाले से सवाल था, लेकिन मैं इनकी बड़ी इज्जत करता हूँ तो सब चीज़ों के जो है वो जवाब दूंगा। यकीनन जो कोरोना की सूरत हाल के दौरान आपको पता है कि ट्रेन का निज़ाम भी मुअत्तल रहा, लेकिन जब थोड़े हालात नज़ाकत को देखते हुए SOPs के साथ 40 ट्रेनें जो कि अप एंड डाउन उसको बहाल कर दिया गया, और जो रेलवे का मुकम्मल निज़ाम है जिस तरह कोरोना की सूरत हाल अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर दिन ब दिन बेहतर होती जा रही है, उसका जायजा लेके जो है वो मजीद ट्रेनों का ऑपरेशन भी जो है वो बहाल कर दिया जाएगा। दूसरी बात, इन्होंने कराची सर्कुलर रेलवे के हवाले से बात की, वहाँ पर सिंध गवर्नमेंट के साथ और जो हमारी रेलवे मिनिस्ट्री है वो काम कर रही है, वहाँ से तजावजात को भी हटाया जा रहा है और बहुत जल्द जो है उसको भी बहाल किया जाएगा। इसी के साथ साथ इन्होंने हादसात के हवाले से बात की, जो लोग हादसात का शिकार होते हैं तो जो रेलवे का पैसेंजर होता है उसकी ट्रेन की जो टिकट है उसके अंदर उसकी इंश्योरेंस शामिल होती है, तो वो लोग जो उसका शिकार होते हैं उनको इंश्योरेंस से भी क्लेम मिल जाता है, और जो प्राइम मिनिस्टर का खसूसी पैकेज है वहां से भी उनको रिलीफ जो है वो दिया गया कुछ हादसात के दौरान। जो इन्होंने वजह हादसात की बात की, तो मेरे पास जो है पूरी लिस्ट है पिछले 10 साल की जो रेलवे के अंदर हादसात होते रहे, तो कमोबेश जो है वो वजूहात एक किस्म की हैं। अगर ट्रेन के अंदर अगर हम बात करें, एक आग का हमारा इंसिडेंट हुआ था पिछले दिनों, काफी जो है वो हाईलाइट हुआ, तो 2014 के अंदर 16 आग लगने के हादसात हुए, 2015 में 13 हुए, और 2019 के अंदर जो है वो 8 वाकयात हुए। कोई वो बड़ा वाकया था, कुछ मामूली वाकयात थे, लेकिन इसका हल जो है हमारे पास जो मौजूदा तौर के ऊपर फौरी तौर के ऊपर रेलवे ने लिए हैं एक्शंस, हमारे बहुत सारे ऐसे ट्रस्ट पासिंग्स हैं जो कि रेलवे के लॉन्ग साइड पहले आबादी नहीं थी, अब आबादी है, तो लोगों ने वहां से रस्ते बना लिए हैं, खुद पेडिस्ट्रियन रस्ते बना लिए हैं, उनको हम बंद करवा रहे हैं। जब हम बंद करवाते हैं इन हादसात को रोकने के लिए, तो हमारे बहुत सारे यहां से कोलीग्स हैं, इनको इनके हलकों से प्रेशर आता है, वो हमारे पास रिक्वेस्ट लेकर आ जाते हैं, लेकिन इसका जो एक वाहद हल है अगर आप इसको बंद कर दें फौरी तौर के ऊपर, लेकिन जो हमारा ML1 का मंसूबा है वो मैं समझता हूं कि जब से पाकिस्तान के अंदर रेलवे का निजाम है या अंग्रेज दौर का जब से शुरू हुआ, सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट जो है वो रेलवे के अंदर जो है वो मेजर डेवलपमेंट होने जा रही है ML1 की शक्ल के अंदर। $7 अरब का ये जो है वो प्रोजेक्ट है, हमारा दोस्त मुल्क चाइना CPEC का इसको स्ट्रेटेजिक मंसूबा करार दिया गया है, और स्ट्रेटेजिक मंसूबा होने के बायस हमें फेवरेबल टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर जो है वो हमारा उनके साथ लोन निगोशिएट होगा। PC1 उसका तैयार है, आइंदा एक्निक से उसकी अप्रूवल होने जा रही है, और जो मेजर फर्क पड़ेगा हमारे हादसात में कमी आएगी, क्योंकि हम ये तमाम लेवल क्रॉसिंग्स को तमाम ट्रस्ट पासिंग्स को हम ब्रिजेस के जरिए अंडर पासिस के जरिए कवर करने जा रहे हैं। जो रेलवे की जो रेल का ट्रैक है ये ड्यूल होगा, पूरा जंगला लगा के इसको जो है वो कवर किया जाएगा, ताकि कोई लोग जो है वो क्रॉसिंग के दौरान जो हादसे होते हैं वो ना आ सके। रेलवे का सिग्नल सिस्टम ठीक होगा, 160 की स्पीड में जो है वो ट्रेन चलेगी,
ट्रेनों की तादाद भी बढ़ेगी और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये रेलवे के हवाले से ये ML1 मंसूबा जो है वो हमारा गेम चेंजर होगा। और मैं समझता हूं कि इस मंसूबे को पूरी पार्लियामेंट को जो है वो ऑन करना चाहिए, क्योंकि रेलवे जो है वो आम आदमी की सवारी है और यहां पर तमाम लोग जो है वो अपने अपने हलकों को, लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं। तो मैं समझता हूं कि इस मंसूबे की कामयाबी जो है वो पाकिस्तान की कामयाबी होगी और इससे हमारी इकोनॉमी का पहिया भी जो है वो एक बेहतर अंदाज से चलेगा। बहुत शुक्रिया। साजिदा बेगम, सप्लीमेंट्री प्लीज। शुक्रिया स्पीकर साहब। मेरे सवाल है मिनिस्टर साहब से, पार्लियामेंट सेक्रेटरी साहब से। ये पिछले 10 साल से जो रेलवे के ये हालात हुआ है, तो उस पर कोई स्पेशल कमेटी बनाई है कि आम आदमी के इस्तेमाल के लिए रेलवे इस्तेमाल होते हैं और इसमें कार्गो सर्विसेज भी होती है, जो एक शहर से दूसरे शहर में ये जितने भी कार्गो सर्विसेज है वो भी यही फैसिलिटेट करते हैं बिजनेस कम्युनिटी को। तो पिछली गवर्नमेंटों में जो नुकसान हुए हैं और जो ये हालात किए हुए, तो उसके लिए मिनिस्टर साहब ने कोई कमेटी बनाई? अगर नहीं बनाई तो बनानी चाहिए और इस पार्लियामेंट में पेश। सवाल है कि ML1 का ये प्रोजेक्ट कब तक शुरू होगा? परो खबीब साहब प्लीज। देखिये, इससे रिलेटेड जितनी भी तफसीलात हैं वो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है। हर साल जो है वो तमाम जो रेलवे की मिनिस्ट्री है उसकी कारकर्दगी भी सामने आती है और यकीनन आप माजी के मामलात को जायजा लेकर ही अपनी जो है वो मुस्तकबिल की हिकमत अमली बनाते हैं। यही वजह है कि वजीर आजम इमरान खान का खास जो है वो तवज्जो है इस मनसूबा के ऊपर, ML1 के ऊपर, क्योंकि ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हमारा बहुत सारा जो पैसेंजर ट्रैफिक है और जो हमारी फ्रेट की ट्रैफिक है, जो हमारी कार्गो है, गुड्स ट्रांसपोर्ट है, वो हमारी रोड्स के ऊपर ट्रांसफर हो चुकी है और हमारी बहुत सारी इन्वेस्टमेंट भी वहां जाती है। तो जब अगर रेल का निजाम हमारा ठीक हो जाएगा तो उससे जो है वो इसके बहुत सारे इंपैक्ट आएंगे कि हमारा जो डीजल की इंपोर्ट है, पेट्रोल की इंपोर्ट है, उसमें भी कमी वाकई होगी और लोगों का दोबारा से, अभी भी पैसेंजर्स बहुत बड़ी तादाद के अंदर रेल के ऊपर जो है वो सफर करते हैं और लास्ट टाइम 5 करोड़ थे, 1 करोड़ का इजाफा हुआ, 6 करोड़ पैसेंजर्स हो गए। अभी ये कोरोना की सूरत हाल के दौरान जो है वो क्योंकि ट्रेन बंद थी तो उसमें कमी आई, तो लोग बहुत बड़ी तादाद के अंदर उस तरफ आएंगे। तो मैं समझता हूं कि हमें जो है वो ML1 प्रोजेक्ट के जरिए इंशाल्लाह हम बेहतरी लेकर आएंगे। और जो इन्होंने खास बात की थी कि स्पेशल कमेटी के हवाले से, तो वो मैं समझता हूं कि इसके ऊपर आज इन्होंने बात की है तो उसको भी जो है वो देखा जा सकता है, लेकिन मैं समझता हूं कि अब हमने आगे बढ़ना है और इस इदारे को जो है वो ठीक करना है। बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनाब नवीद आमिर जीवा। आमिर नवीद जीवा नॉट प्रेजेंट। क्वेश्चन आवर फोर, लीव एप्लीकेशन, मिस्टर असद महमूद चौधरी इफ्तिखार नजीर, इंजीनियर उस्मान खान तरकई, मखदूम जमीनुज़मान, मलिक एहसान ला टवाना, डॉक्टर हैदर अली खान, मिस्टर अली जाहिद, मिस्टर रमेश लाल, मेहर इरशाद अहमद खान, मिस्टर खुरम दस्तगीर खान, मिस्टर इबादुल्ला खान, मिस्टर जहूर हुसैन कुरैशी, मिस्टर महबूब शाह, मिस्टर मोहम्मद बशीर खान, मिस अंदरीब अब्बास, मिस रुबीना जमील हैज रिक्वेस्टेड फॉर द ग्रांट ऑफ लीव, इज लीव ग्रांटेड? ग्रांटेड। मिस्टर मोहम्मद आजम खान स्वाति। आइटम नंबर थ्री। अच्छा जी, हाँ कौन? आप रिस्पॉन्ड करेंगे जी? जी मिस रोमीना खुर्शीद आलम। थैंक यू जनाब स्पीकर। मेरा ये जो कॉलिंग अटेंशन है इस पे जो सवाल है प्लीज जी, ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। I want to invite the attention of the minister in charge of the cabinet secretariat to a matter of the urgent public importance regarding government's plan to limit the retirement age of government employees to 55 years, abolish the pension and stop the annual increment in their salaries, causing grave concern amongst the public. Ji Zaruddin Babar sir please. Thank you Mr. Speaker. At the moment
there is absolutely no plan and nor there is any decision taken by any authority at any level in the government. इसलिए ये वो कहते हैं ना वो बात सारे फसाने में जिसका जिक्र ना था वो बात उनको बहुत नागवार गुजरी है. तो ये कुछ प्रोपेगंडा जो हुआ वो सारा हुआ मीडिया के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर. ऐसा कोई बात अगर हो तो वो सबसे पहले इस हाउस का हक है कि उसको मालूम होना चाहिए. मिस रोमीना खुर्शीद आलम टू आस्क वन क्वेश्चन. थैंक यू जनाब स्पीकर. इस हाउस के हक तो बहुत सारे हैं जो अनफॉर्चुनेटली कभी कभी पूरे नहीं होते, लेकिन बहरहाल मैं ये बहुत अच्छी बात है कि अगर ऐसा नहीं कुछ हुआ तो, लेकिन मैं एक चीज जरूर पूछना चाहूंगी ताकि मजीद क्लैरिटी और इसको वो जिसे कहना चाहिए बहुत है, लेकिन मुझे तो फसाना नहीं, मुझे तो इस तहरीर पे बात करनी है कि एक बिल जो है यहाँ पर मूव किया था जनाब फखरे इमाम साहब ने, और जिसमें ये कहा गया था कि जो जजेस हैं उनकी उम्र 68 इयर्स कर दी जाए, और जिसमें जवाब ये दिया गया था कि 65 के बाद डेफिनेटली जो जजेस हैं उनका एक्सपीरियंस जो है वो और बढ़ता है. दैट्स वेरी गुड कि ये ऐसा कुछ नहीं अभी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए फिलहाल हुआ, लेकिन चूंकि बात क्योंकि कहते हैं जैसे उन्होंने शेर कहा तो मैं शेर तो नहीं इस टाइम कहूंगी, लेकिन ये कहूंगी कि कुछ हो तो धुआं उठता है, कहीं आग लगी हो तो आग जरूर कहीं से धुआं भड़कता है. तो बहरहाल उसमें मैं ये कहना चाहूंगी कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज है 55 इयर्स के बाद तो उनकी उम्र ज्यादा, तजर्बा उनका भी मेरे ख्याल में ज्यादा हो जाता है. और एक चीज जो इमरान खान साहब ने एक कमेटी बनाई थी जिसमें ये सिफारिश की गई थी कि सरकारी मुलाजमीन जो एनसी है उनकी रिटायरमेंट की एज 63 कर दी जाए, और इस कमेटी को तमाम सूबों की मुशावरत की बुनियाद पर कैबिनेट पख्तूनख्वा में सरकारी मुलाजमीन की जो उम्र है वो मेरे ख्याल में 63 कर भी दी गई है. तो ये इस चीज को पार्लियामेंट में कब लाया जा रहा है, या इसके ऊपर भी कोई यू टर्न आएगा? और दूसरी बात ये कि जो इंक्रीमेंट्स की बात है वो भी बहुत जरूरी है, क्योंकि ये तो हमने इसके ऊपर भी मैं सवाल पूछना चाहती हूं कि इंक्रीमेंट्स के बारे में जो है उस पर भी क्लियर करें, क्योंकि जब कोई जॉब करता है और अगर उसको इंक्रीमेंट की जो एक आस या उम्मीद होती है वो, एक मिनट प्लीज, और अगर वजीर आजम का अपना खर्चा जो है वो 2 लाख में पूरा नहीं होता तो फिर बाकी बेचारे गरीब अवाम क्या करें? जनाब स्पीकर, जो मैं समझ सका हूं दो तीन जो इन्होंने बातें की, एक तो ये कि जजेस की उम्र बढ़ाने के लिए कोई तजवीज, वो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है. और एक दफा जनरल मुशर्रफ साहब के जमाने में वो उस पर ट्राई भी किया गया था, वो तो अमेंड करना पड़ेगा कॉन्स्टिट्यूशन को, फॉर विच 2/3 मेजोरिटी इज रिक्वायर्ड एंड देर इज नो प्रपोजल लाइक दैट बिफोर अस राइट नाउ. दूसरा ये कि कोई 63 इयर्स करने की, और उसके पीछे रैशनल ये है कि तजर्बाकार बहुत हो जाते हैं, जो तजर्बाकार हो जाते हैं इंडिस्पेंसिबल्स उनको कहते हैं, नागुजीर लोग उनके बारे में कहा जाता है कि वो बहुत सारी जगह उनसे भरी हुई होती हैं. पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जिसमें आबादी का 65% ऑफ द पोर्शन ऑफ द पॉपुलेशन इन पाकिस्तान इज लेस देन 35 ईयर्स. तो ये एज बढ़ाते बढ़ाते हम वहां कहीं ना ले जाएं कि जिनको नौकरियां चाहिए वो नौकरियों की उम्र ही गुजार के चले जाएं दुनिया से इस इंतजार में कि अगला रिटायर होगा. इसलिए जो इस वक्त की सूरत हाल है वो मैंने आपके सामने इस कॉल अटेंशन रिलेटेड से मुतालिक मैंने रख दिया. बाकी कोई बात आई तो सामने ले आएंगे पार्लियामेंट के. मेरे ख्याल में उसके गवर्नमेंट की वजाहत आ गई है, तो ये बाकी नाम तो वो, क्योंकि वो यही क्वेश्चन करेंगे तो फिर क्या वो उसने कह दिया कि हमारा कोई प्रपोजल नहीं है, तो आपने फिर क्या पूछना है? बिस्मिल्लाह जी, आपको तो मौका ही मौका है माशाल्लाह. सही हो जी. बहुत बहुत शुक्रिया जनाब. इसमें सर बात यह है कि ये कौन याद दिलाएगा कि आपने 1 करोड़ नौकरियों की बात की, ये कौन याद दिलाएगा कि आपने 50 लाख घरों की बात की, ये कौन याद दिलाएगा? इशू ये नहीं है जनाब स्पीकर, इशू ये है कि ये हाउस और इस हाउस में बैठे हुए लोगों और कौम के बीच में एक बहुत बड़ा फासला आ रहा है. उसकी वजह ये कि यहां पर गवर्नमेंट साइड से शोशा उड़ाया जाता है, लेकिन भुगतती है अवाम. एक शोशा उड़ाया था कि जी यहां पर लाइसेंस जाली है, फिर उसके बाद मिनिस्टर और उनकी मिनिस्ट्री में तजाद आया. तो ये बातें ऐसी नहीं है. अगर तफसील से नहीं सिर्फ एक शेर की इजाजत देते, सरकारी अफसरों को तो दे रहे हो टेंशन. अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله جی عارف اللہ صاحب بہت شکریہ تو سر جس طرح بھی آپ نے پینشن کا ہی ابھی حوالہ دے دوں اس میں بھی ڈسکریمنیشن نظر آئی آپ نے کسی کو کچھ کسی کو کچھ کنفیوژن ہی رکھا لیکن سر یہ آپ کی اجازت ہے ایک شعر پڑھ لوں کیونکہ استاد محترم آپ پیچھے بیٹھے ہوئے ان کو ڈیفینڈ کرنے کے سرکاری افسروں کو تو دے رہے ہو ٹینشن اور باوجود اس کے خود لے رہے ہو ٹینشن تم میں بھی ذرا ایک منٹ رفیع اللہ صاحب سر شیئر پڑھو چلو آپ جو ریلیونٹ بات کرو نا سر اسی کے حوالے سے شیئر پڑھو ان کا ٹیم کی وہاں سے شیئر و شاعری ہے تو اسی کا جواب دے رہا ہوں سر نہیں آپ جو آپ کا سر غیر پارلیمانی الفاظ نہیں ہے ٹائم نہ ضائع کرو سر وہ ایک تم میں بھی دم ہے تو چھیڑ کر دیکھو ان کی ذرا سی پینشن یا اس کی ایکسٹینشن تو میں مان جاؤں گا آپ کو مجھے اس کی سوچ سمجھ کوئی نہیں آئی میرے خیال میں کوئی کیا کہا اس نے چلو جی پلیز بابر اعوان صاحب پلیز بابر اعوان صاحب تو سناتے ہیں پڑھتے تھوڑی ہیں شعر تو سناتے ہیں پڑھ کے بھی نہیں سمجھ آئی جناب اسپیکر یہ اگر شیر تھا تو کمال کا تھا جی مسٹر محمد جاوید عباسی ناٹ پریزنٹ مولانا عبدال اکبر چترالی صاحب ماشاءاللہ شکریہ جناب اسپیکر جناب اسپیکر میں اس سے بالکل یہاں جو موجود ہے کہ تنخواہ ملازمین کی تنخواہوں میں سالانہ اضافے روکنے کی بابت جناب اسپیکر یہاں محترم وفاقی وزیر بابر اعوان صاحب نے جو ارشاد فرمایا بالکل درست فرمایا لیکن یہ نقطہ میرے خیال میں وہ بھی بھول گئے ہیں اس دفعہ ہم نے بجٹ میں سرکاری ملازمین کو کوئی بھی اضافہ ہم نے نہیں کیا اور یہاں بات بھی ہوئی اس کے لیے تو میرا سوال جو ہے وہ یہ ہے کیا ان گزشتہ سال جو مہنگائی ہوئی ہے وہ کتنے فیصد تھی اور یہ ملازمین کی تنخواہ نہ بڑھانے کی وجوہات کیا ہیں یہ آپ کا ریلیونٹ نہیں ہے جی مسٹر عبد الشکور ٹو آسک ون کوشچن ناٹ پریزنٹ آئٹم نمبر فور بابر اعوان صاحب پلیز آئٹم نمبر فور تھینک یو مسٹر اسپیکر آئی وش ٹو لے بفور دی نیشنل اسمبلی The Public Procurement Regulatory Authority Amendment Ordinance 2020, Ordinance Number Roman 7 of 2020, as required by Clause 2 of Article 89 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan. The Public Procurement Regulatory Authority Amendment Ordinance 2020, 7 of 2020, stand led.
आइटम नंबर 15 मलिक मोहम्मद अहमद डोगर साहब। अहमद डोगर साहब क्या चीज है सर? जी एक आइटम नंबर 15 प्लीज। क्या है प्लीज? रिपोर्ट पेश कर ले इसके बाद जी। अच्छा प्लीज अहमद डोगर साहब चलो सर आपको अलाउ करते थोड़ा बात कर लो मैंने आप वेट तो करें ना एक मिनट वेट करें प्लीज। जी डोगर साहब प्लीज। सर आई मूव टू रिपोर्ट पीएस जुलाई दिसंबर 2019 रिक्वायर्ड बाय रूल 234A ऑफ द रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन द नेशनल असेंबली 2007 द पीरियडिकल रिपोर्ट ऑफ कमेटी ऑफ द पीरियड जुलाई दिसंबर 2019 एज रिक्वायर्ड बाय रूल 234A ऑफ रूल्स ऑफ प्रोसीजर एंड कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन द नेशनल असेंबली 2007 स्टैंड प्रेजेंटेड। जी मैडम प्लीज आप क्या कहना चाहती हैं? जी शाहजिया मरी प्लीज। साहब बहुत शुक्रिया सर। मैं एक्चुअली रूल्स इसलिए कोट करना चाह रही थी कि प्रोसीजर्स के अंदर जो रूल्स हैं उनकी जो नंबरिंग है उसके हिसाब से एजेंडा ले होता है और कॉलिंग अटेंशन के बाद यहाँ क्वेश्चन ऑफ प्रिविलेज का रूल है जो रूल 95 है और ये आपका पेज 39 ऑफ रूल्स ऑफ प्रोसीजर में आता है। सर मैं सिर्फ आपकी तवज्जो इस जानिब लाना चाह रही थी कि हमारा एक प्रिविलेज मोशन जमा हुआ है और सर ये 18 तारीख को जमा हुआ है और आज ये हमारे सामने है। ये प्रिविलेज मोशन सर उस स्टेटमेंट के हवाले से है जो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एविएशन ने इस ऐवान में दी पाकिस्तान के पायलट्स के हवाले से और उसके बाद सिविल एविएशन अथॉरिटी का एक लेटर आया जो उसको बिल्कुल कॉन्ट्रडिक्ट करता था। तो इस हाउस के अंदर हमारी ये उम्मीद होती है बल्कि हमें यकीन होता है एज ए लेजिस्लेटर कि हम सब सच बात करेंगे और क्लियर बात करेंगे और एक ऐसा बयान जिसके बाद पाकिस्तान का इतना बड़ा नुकसान हुआ PIA का नुकसान हुआ हमारे पायलट्स का नुकसान हुआ फाइनेंशियल लॉसेस हुए इस मुल्क की रेप्यूटेशन का बहुत बड़ा नुकसान हुआ उस पर बहुत उंगलियां उठाई गई और आज भी हम इस चीज को भुगत रहे हैं। लिहाजा हमें कोई खातरखा जवाब मिनिस्टर साहब की जानिब से नहीं आया जिसके लिए हमें ये प्रिविलेज मोशन मूव करना पड़ा बिकॉज हमें इस बात ये महसूस हो रहा है कि ये हमारा इस्तेकाक मजरू होता है जब इस ऐवान में गलत बयानी होती है एज लेजिस्लेटर्स हमारे काम पर इसका असर आता है। सर मैं आपकी इजाजत चाहूंगी एज पर रूल 95 के कॉलिंग अटेंशन हो गया है आप रूल्स के मुताबिक जिन अराकीन ने ये प्रिविलेज मोशन मूव किया है हमें उस पर बात करने दी जाए इसकी एडमिसिबिलिटी ये तो यकीनन आप चेयर हैं हमें आपसे ही सबसे ज्यादा उम्मीद है कि आप एज कस्टोडियन हमारे प्रिविलेज का दिफा करेंगे हमारे प्रिविलेज को प्रोटेक्ट करेंगे। तो इफ यू काइंडली अलाउ मी आई कैन रीड माई प्रिविलेज मोशन एंड आई कैन ट्राई एंड कन्विंस यू सर कि दिस इज अ जेन्युइन अ वैलिड प्रिविलेज मोशन दैट नीड्स योर काइंड सपोर्ट। नहीं ये तो आज हमारे पास आया है हम उसको हमारे पास फाइल में आता है हम इसको प्रोसेस करते हैं इसके बाद जो है ना उसके पर फैसला होता है कि इसको हमने लेना है या नहीं लेना अभी तक ये हमारे पास अभी तक नहीं आया तो अभी आज हमारे पास मिला है। जी आज मैं थोड़ा 10 मिनट के लिए सस्पेंड करता हूँ नमाज की हो जाए और इसके बाद हम बात शुरू करेंगे जो हमारा